गाइस, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। आज सुबह सुबह पार्सल आ गया है। मैंने अमेज़ॉन से कीबोर्ड और माउस मंगाया था क्योंकि मेरे लैपटॉप के लिए वो नहीं था। तो चलिए अभी उसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। ये हर्ष है और ये अभी कर रहा है। देखते हैं कि कैसा आया है। गाइस, मैंने लॉजिटेक का साइलेंट वायरलेस कॉम्बो MK295 मंगाया था। तो अभी इसको टेस्टिंग भी करेंगे कि ये कैसा है। ये इसका माउस है। अच्छा, ये है USB जिससे कनेक्ट होगा। अभी बारी है कीबोर्ड देखने की। मेन तो वही है भाई, वो कैसा निकलता है वो देखने का है। कोई भी की बंद नहीं होनी चाहिए बस, क्योंकि ऑनलाइन मंगाने में एक तो यही ज़्यादा टेंशन रहता है कि कोई भी चीज़ अगर इलेक्ट्रॉनिक मंगवा रहे हैं तो फिर वो बिगड़ ना जाए, बंद ना निकले। ये देखिए, काफ़ी सुंदर है और अभी इसको हम कनेक्ट भी करने वाले हैं। गाइस, ये मुझे इसका समझ में नहीं आया ये है क्या, क्यों दिया है इसको। तो पहले तो इसको खोल लेते हैं। अच्छा, मतलब ऑलरेडी इसके अंदर एक सेल है और इसको क्या पता है, इसको शायद से ऐसे निकालेंगे ना तो फिर ये सेल चालू हो जाएगा, ऐसा कुछ होगा। अब इसको वापस से लगा दे। यहाँ पे ऑन और ऑफ करने का भी दिया है। ऐसे ऑन होता होगा और ऐसे ऑफ। अभी ऑन रखते हैं क्योंकि अभी टेस्टिंग भी करनी है। कीबोर्ड ऐसा निकला है और ये कीबोर्ड चलाने के लिए ए ऑन है, ए ऑफ करने का। ये देखो, ऐसे ऑफ, ऐसे ऑन। ठीक है, यहाँ से ऑन ऑफ का बटन भी दिया हुआ है। तो अभी चलिए इसको हम लैपटॉप में कनेक्ट करके देखते हैं कि कैसा चलता है। अगर इसमें से कोई भी की बंद निकली तो फिर रिप्लेस के लिए भेजना पड़ेगा। माउस को रखते हैं यहाँ पे और कीबोर्ड को रखते हैं अपने यहाँ पर। ठीक है, अभी ये मेरा पूरा सेटअप हो गया है। अब इसको चालू करते हैं। अभी लैपटॉप ऑन हो रहा है। ध्यान थी। यहाँ पे मैंने USB को लगा दिया है। और ये हो गया गाइस। ये मैं माउस से कर रही हूँ, मैं यहाँ से बिल्कुल भी नहीं कर रही। आप लोग देख सकते हो, ये मैं माउस से कर रही हूँ। शायद लाइटिंग इतनी ज़्यादा है तो आप लोगों को अच्छे से दिख नहीं रहा होगा। ये देखिए, ये मैं कहीं पे भी टच करूँ, यूट्यूब खोलूँ मैं। चलो, माउस तो अच्छा चल रहा है। ठीक है, अब इसके राइट साइड की क्लिक देख लेते हैं। तो ये भी बहुत ही सही है। ठीक है, यहाँ पे दोनों साइड स्टैंड दिया हुआ है जिससे कीबोर्ड थोड़ा सा ऊपर हो जाएगा और ऐसे यूज़ करने में भी बहुत सही रहता है। गाइस, ये देखिए, ये हमारा जो तोरण है यहाँ किचन पे लगाया हुआ है। अभी इस पे इतनी ज़्यादा मिट्टी है, देखो एकदम पास से दिखेगा। बहुत ही ज़्यादा मिट्टी है और बहुत ही गंदा हो गया है। तो अभी इसको निकालना है
और इसको निकाल के धोएंगे, साफ करेंगे अच्छे से। तो चलिए पहले इसको निकाल देते हैं। और इसको अभी मैं यहाँ पे रख देती हूँ। ऐसे ये दोनों भी निकाल देते हैं क्योंकि सबको साफ करना है। देखो गाइस, बहुत ही प्यारे तोरन है, तो अभी मुझे इसको फेंकने का मन भी नहीं कर रहा, पर इसको हम साफ़ कर देंगे। अच्छे से पानी से धो लेंगे तो फिर ये अच्छे से साफ़ हो जाएंगे। और ऐसे ही यहाँ ये देखो यहाँ भी लगे हुए हैं, इसको भी साफ़ कर देते हैं। तो इसको भी निकाल ही देते हैं। गाइस, अभी मैं और मम्मी आए हैं मॉल में कुछ सामान लेने के लिए। राशन भी हमारा ख़त्म हो चुका है, तो बस वही सब लेना है। क्या क्या लेना है? राजू बाहर गया 500 छोले। गाइस, ये सब मम्मी ने ले लिया है, अभी और भी सामान ले रही है। दोस्तों, अभी इसको लगा देते हैं क्योंकि ये मम्मी ने धो दिया था। अब देखो गाइस, अब ये काफ़ी सुंदर लग रहा है। अभी एकदम नए जैसे चमकीला चमकीला हो गया है तोरन। देखिए, अभी थोड़ी सी भी धूल मिट्टी नहीं रही है इसके ऊपर और ये बिल्कुल नए जैसा हो गया है।